Yes, a very good evening, guys. Welcome to the class of contract costing. Just let me know whether I'm audible enough. We are starting with the new chapter today, chapter number 6, contract costing. Last class mein we completed chapter 5, which was batch costing, right? So today we are starting with a new chapter. Koi doubt hai regarding the last chapter, you can ask. Yes, a very good evening, Twinkle. So this method of costing, it is a bit lengthy method as compared to other methods, okay? Because a lot of important terms, a lot of important concepts we will discuss. So you have to be a little more attentive in this particular chapter, okay? Chaliye. Yes, good evening, Karthike. Let us start, I think. Okay. So contract costing, it is a variant of job costing only. Job costing हमने पढ़ा था, तो contract costing भी job costing जैसा ही है, लेकिन बिल्कुल same नहीं है. Obviously, अगर बिल्कुल same होगा तो why do we study them separately? There are differences, and the main difference is, see, job जो है, what is the difference between a job and a contract? Job का duration कम है, और job जो है, it is a smaller task, ठीक है? Contract is a bigger task involving more resources, more time, more efforts. Okay, तो ये difference है. तो आप ऐसा बोल सकते हो, a contract is a bigger job, और you can say a job is a smaller contract. I think perspective समझ रहे होगे आप यहाँ पे कि कोई job अगर बहुत बड़ी है, ज़्यादा resources लग रहे हैं, ज़्यादा time लग रहा है उसमें, okay? तो it will be called a contract. और generally contract हम तब बोलते हैं when the time taken to complete it is more than 1 year, एक साल से ज्यादा टाइम लगता है, तो जनरली हम उसको कॉन्ट्रैक्ट बोल देते हैं. ओके, यस, गुड इवनिंग स्वाति. सो लेट अस सी द फॉर्मल डेफिनेशन. सो इन दिस मेथड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग, ईच कॉन्ट्रैक्ट इज अ कॉस्ट यूनिट. ठीक है, हर एक कॉन्ट्रैक्ट एक यूनिट है. जैसे कि जॉब कॉस्टिंग में हर एक जॉब जो थी, दैट वॉज कॉस्ट यूनिट. हियर ईच कॉन्ट्रैक्ट इज अ कॉस्ट यूनिट. And an account is opened for each contract. हर contract के लिए एक separate account बनाया जाएगा. किसकी books में? Contractor की books में. तो basically यहाँ पे दो parties हैं, contractor and contractee. Contractor मतलब जो contract को पूरा करेगा. Like for example, building बनाने का contract मिला है. एक contractor को contract मिला है building बनाने का. Okay? So contractor means who will build the contract, who will execute the contract. Okay, and contractee कौन हो गया? Contractee simple words में आपका हो गया customer. Okay, so contractee is the customer. So contractor will make account for each contract in his books. Okay, और हर एक contract पे profit loss निकाला जाएगा. जो वो contract account बनेगा, वहां से वो profit और loss निकालता है. Contract account क्यों बना रहे हैं? Reason is to calculate the profit or loss, okay, on that particular contract. इसीलिए contract account बनाया जा रहा है. Fine. So contract costing is a variant of job costing. इसी का variant है, इसी का type कह सकते हो आप. So as I told you, a job is a small contract, and conversely, a contract is a big job. तो ये perspective वाली चीज है बस, ठीक है. And job costing का मैंने आपको industries का example दिया था. Like furniture making or jewelry making, okay, repair shops, garage. But contract costing कहाँ पे applicable होता है? In which industries, in which sector? I think you can very well make a estimated guess. Like building construction, bridge construction, road construction, dam construction, okay, these heavy investment projects, you can say. Okay, shipbuilding industry, erection of towers. Okay, so contracts, government contracts जैसे मिलते हैं. Okay, so government give various contracts to private builders. Okay, to construct various civil projects, you can say. Government देती रहती है अलग-अलग projects, अलग-अलग contracts. तो उसमें क्या होता है? Government will circulate a tender and it will invite quotations from different contractors, different builders. Okay, so government sector mein kaafi dekhne ko milte hain ye. Okay, to wahan pe jo private contractor hoga,
he will make in his books contract account for different contracts to find out the profit or loss on that particular contract. Yes, a very good evening, Indra. Okay, so these are the examples of industries where contract costing is applicable. I think this basic introduction would be clear to all of us. Now moving on, what are the features of contract costing? Because contract costing is very very different from other methods जो हम अभी तक डिस्कस कर चुके हैं और जो हम फ्यूचर में डिस्कस करेंगे लाइक प्रोसेस कॉस्टिंग, सर्विस कॉस्टिंग, उन सभी से बहुत डिफरेंट है कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग. हाउ, देखते हैं. सबसे पहले लार्ज साइज. द साइज ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट इज लार्ज इन टर्म्स ऑफ टाइम, ऑल्सो इन टर्म्स ऑफ कॉस्ट इन्वॉल्व, ओके, इन टर्म्स ऑफ एफर्ट्स, इन टर्म्स ऑफ मैन पावर, हर तरीके से इट इज ऑफ लार्ज साइज. देन कॉन्ट्रैक्ट टेक्स मोर देन वन ईयर टू कंप्लीट, ओके, एटलीस्ट एक साल से ज्यादा ही लगता है, ओके, पांच साल भी लग सकते हैं, दो साल, तीन साल, अलग अलग कॉन्ट्रैक्ट आप देख सकते हो. फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई घर भी बनवाते हैं हम, इट इज अ कॉन्ट्रैक्ट विच वी आर गिविंग टू अ बिल्डर, तो वो भी जनरली एक साल से ज्यादा टाइम उसमें लग जाता है. ओके, देखो स्वाति, देर इज अगर हम यू नो थियरी की बात करें तो प्रोजेक्ट कॉस्टिंग के नाम से कुछ पढ़ाया नहीं जाता, ओके, मतलब देर इज नो सच सेपरेट टॉपिक ऑफ प्रोजेक्ट कॉस्टिंग. वी कैन से दैट कॉन्ट्रैक्ट एक तरीके से प्रोजेक्ट ही है. कॉन्ट्रैक्ट इज लाइक अ प्रोजेक्ट ओनली, बट एज सच स्पेसिफिकली कोई मेंशन नहीं करते यहाँ पे, ठीक है, बिकॉज प्रोजेक्ट इज समथिंग. प्रोजेक्ट जो होता है, अब देखो अगर कोई जॉब है उसको भी हम प्रोजेक्ट बोल सकते हैं, तो प्रोजेक्ट की ऐसी कोई क्लियर कट डेफिनेशन नहीं है कि ओनली कॉन्ट्रैक्ट विल बी कॉल्ड अ प्रोजेक्ट या ओनली जॉब विल बी कॉल्ड अ प्रोजेक्ट. प्रोजेक्ट इज अ वाइडर टर्म, इट इज अ आई वुड से अ मोर कॉमन टर्म जो कॉस्टिंग कॉस्ट अकाउंटिंग में स्पेसिफिकली उसका कहीं भी यूसेज नहीं है. ओके, वर्क ऑन कॉन्ट्रैक्ट इज कैरिड आउट एट द साइट ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ना तो वो कॉन्ट्रैक्टर के ऑफिस में काम हो रहा है, ना कॉन्ट्रैक्टी के घर पे काम हो रहा है. काम कहां हो रहा है? साइट पे. अब बिल्डिंग बन रही है तो साइट जो है वहां पे कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूट हो रहा है, वहां पे कॉन्ट्रैक्ट पे काम हो रहा है. बिल्डिंग बन रही है तो साइट पे ही काम होगा, ठीक है. टावर इरेक्ट कर रहे हो तो भी साइट पे काम होगा, ठीक है. Then each contract undertaken is treated as a cost unit. This I already told you. A separate contract account is prepared for each contract. तो एक separate account बनेगा हर एक contract के लिए. तो account कैसे बनता है? Debit side and credit side. तो left hand side आपकी debit side है, right hand side आपकी credit side है. देखो वैसे तो हम बोलते हैं कि डबल एंट्री सिस्टम फॉलो नहीं होता कॉस्ट अकाउंटिंग में, लेकिन इंटरनल यूज के लिए, इंटरनल पर्पज के लिए हम लेजर्स भी बना लेते हैं, एंट्रीज भी पास कर लेते हैं, बट दोज एंट्रीज आर नॉट इंपॉर्टेंट फ्रॉम आर सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू. ओके, तो इस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनता है, दिस बिंग द डेबिट साइड, दिस बिंग द क्रेडिट साइड, ठीक है. तो डेबिट साइड में क्या आएगा? जो भी कॉन्ट्रैक्ट पे खर्चे हो रहे हैं और जो हमको फिर कॉन्ट्रैक्ट से पैसा मिलेगा, जो कस्टमर है, जो कॉन्ट्रैक्टी है, जो हमको टाइम टाइम पे पेमेंट करता रहेगा. देखो जनरली कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है, एक बारी में पेमेंट नहीं मिलती है, जितना काम करते रहते हैं उसके अकॉर्डिंग पेमेंट मिलती रहती है, इंस्टॉलमेंट्स में कह लो, जितना वर्क आप जितनी प्रोग्रेस करोगे तो वो पूरा एग्रीमेंट बनता है, उसके अकॉर्डिंग पेमेंट होती है. बट जनरली ऐसा ही होता है. अगर आपने कभी मतलब घर बनवाया होगा या कभी देखा होगा किसी रिलेटिव ने घर बनवाया होगा, तो आपने सुना होगा कि पेमेंट कैसे होती है. जो भी आप बिल्डर को पेमेंट करते हो तो वो ऐसा नहीं होता कि लमसम में पूरी पेमेंट जाती है या पूरी एडवांस जाती है, वो काम के हिसाब से होता है. कि फॉर एग्जाम्पल जितना काम हो गया उस हिसाब से आप पेमेंट करते हो, ठीक है, थोड़ी थोड़ी पेमेंट करते रहते हैं. तो डेबिट साइड में एक्सपेंसेस, क्रेडिट साइड में जो कॉन्ट्रैक्ट से पैसा मिलता है, मतलब जो आपको अपना काम जो करते हो उसके अकॉर्डिंग जितना पैसा मिल रहा है वो आता है क्रेडिट साइड में. ओके, नाउ सो एज आई टोल्ड यू, अ सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट इज प्रिपेयर्ड फॉर ईच कॉन्ट्रैक्ट इन द बुक्स ऑफ कॉन्ट्रैक्टर, ओके, टू कैलकुलेट द प्रॉफिट और लॉस ऑन ईच कॉन्ट्रैक्ट. हर एक कॉन्ट्रैक्ट के लिए सेपरेट अकाउंट बनता है. मोस्ट मटेरियल्स आर स्पेशली परचेज फॉर ईच कॉन्ट्रैक्ट. देखो कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल इफ अ बिल्डर इज बिल्डिंग अ हाउस, एक घर बना रहा है वो, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, जो भी मटेरियल उसमें लगेगा, सीमेंट लगेगा, ओके, रेत सीमेंट, रेती जो भी होता है, सारी चीजें, ब्रिक्स, ठीक है, एंड ऑल, तो वो सारी चीजें डायरेक्टली, वो सब क्या है, दीज मटेरियल्स आर डायरेक्ट मटेरियल. तो मोस्टली डायरेक्ट मटेरियल होते हैं, इनडायरेक्ट मटेरियल भी हो सकते हैं लाइक टूल्स वगैरह जो यू नो वर्कर्स यूज कर रहे हैं, मशीन्स,
मशीन्स तो चलो आपका प्लांट एंड मशीनरी में आ जाएगा, मशीन तो इज नॉट अ रॉ मटेरियल, बट जो टूल्स वगैरह यूज कर रहे हैं उसको आप इनडायरेक्ट मटेरियल भी कह सकते हो, बट जनरली मोस्ट ऑफ द मटेरियल्स आर ऑफ डायरेक्ट मटेरियल नेचर और डायरेक्टली वो कॉन्ट्रैक्ट में चार्ज होंगे, मतलब कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में आप उसको डायरेक्टली डेबिट कर दोगे, बिकॉज खर्चा है तो डेबिट साइड में आएगा इन द कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। ओके, सिमिलरली लेबर कॉस्ट जो है वो भी सारी की सारी डायरेक्ट ही होगी, इनडायरेक्ट तो बहुत रेयर ही है। देखो इनडायरेक्ट खर्चे क्या होंगे किसी भी कॉन्ट्रैक्टर के लिए, कि जो उसने कोई हेड ऑफिस बना रखा है, कोई ऑफिस बना रखा है जहां पे यू नो क्लाइंट से मिलता, क्लाइंट्स आते हैं, क्लाइंट से मीटिंग वगैरह होती है, तो उस ऑफिस को बस चलाने का जो खर्चा है, जो ऑफिस एक्सपेंस है, या फिर जो रॉ मटेरियल है, अगर वो रॉ मटेरियल को कहीं स्टोर कर रहा है, तो वो जो खर्चे हैं बस वही इनडायरेक्ट हैं। तो कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग में क्या है, मोस्ट ऑफ द एक्सपेंसेस आर ऑफ डायरेक्ट नेचर, डायरेक्ट एक्सपेंस है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस या ओवरहेड्स कम है कंपेयर टू डायरेक्ट। तो ओवरहेड कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग का ये फीचर भी है और ये डायरेक्ट एमसीक्यू क्वेश्चन आ भी सकता है, दैट मोस्ट ऑफ द यू नो एक्सपेंसेस इन कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग आर डायरेक्ट एक्सपेंसेस। ओके, इसके बाद यस मोस्ट ऑफ द एक्सपेंसेस आर डायरेक्ट। ओके, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस जो होते हैं जनरली वो ऑफिस एक्सपेंस हो सकते हैं, मैंने बताया जो भी एक ऑफिस बना रखा होगा फॉर मीटिंग विद द क्लाइंट्स विद द कस्टमर्स, उसके अलावा स्टोर्स एंड वर्क्स, मतलब जो रॉ मटेरियल आप यूज कर रहे हो उसको अगर आप स्टोर करते हो कहीं, देखो ऐसा भी हो सकता है कि स्टोर ना करते हो, डायरेक्टली आप रॉ मटेरियल किसी सप्लायर से ले रहे हो और अपनी साइट पर मंगा रहे हो, तो फिर स्टोरेज की बात ही नहीं है, बट अगर कहीं स्टोर करके रख रहे हो उसमें कोई खर्चा हो रहा है तो वो इनडायरेक्ट में आ जाएगा। ठीक है, स्पेशलिस्ट सब कॉन्ट्रैक्टर्स में भी इंप्लॉयड। अब देखो क्या होता है, घर बनता है तो उसमें स्पेशलिस्ट लोगों की भी जरूरत है, इंटीरियर का काम हो रहा है, कोई वुडवर्क हो रहा है, कोई प्लम्बिंग का काम हो रहा है, तो हो सकता है कोई स्पेशलिस्ट को बुलाना पड़े, कोई इंजीनियर को किसी काम के लिए बुलाना पड़े, तो वो हो गया आपका सब कॉन्ट्रैक्टर, तो उनकी जरूरत भी पड़ जाती है ऑब्वियसली। प्लांट एंड इक्विपमेंट में भी परचेस्ड फॉर द कॉन्ट्रैक्ट। अब यहाँ पे प्लांट एंड इक्विपमेंट का मतलब क्या है, देखो अब कोई घर भी बनता है तो जब लेंटर डलता है, जब होता है ना, जब एक फ्लोर कंप्लीट होता है फिर लेंटर डालते हैं, ओके, जो सीलिंग होती है घर की, एक फ्लोर की सीलिंग जो होती है, तो उसमें स्पेशल मशीन यूज होती है, स्पेशल इक्विपमेंट यूज होते हैं, तो ये क्या है, दीज आर फिक्स्ड एसेट्स, दीज आर लाइक द फिक्स्ड एसेट्स, मतलब प्लांट एंड मशीनरी है, वो प्लांट एंड इक्विपमेंट है। ओके, तो वो यूज करते हैं और ऑब्वियसली अब या तो उसको परचेस कर रखा होगा कॉन्ट्रैक्टर ने, या फिर कॉन्ट्रैक्टर उसको हायर भी कर सकता है, रेंट पे भी ले सकता है। ठीक है, तो उसमें डेप्रिसिएशन एक्सपेंस भी जाएगा। ठीक है, अब जो प्लांट एंड मशीनरी है उस पर डेप्रिसिएशन का खर्चा भी लगेगा। ओके, पेमेंट्स बाय द कस्टमर, कस्टमर मींस द कॉन्ट्रैक्टी, आर मेड एट वेरियस स्टेजेस ऑफ कंप्लीशन। एज आई टोल्ड यू भाई, एक माइलस्टोन्स, अब जो एग्रीमेंट बनता है कॉन्ट्रैक्टर और कस्टमर के बीच में, उसमें डिफाइन कर देते हैं कि 20% काम होने पे इतनी पेमेंट करना, 40% काम होने पे आप इतनी पेमेंट कर देना, वो जो भी उनका एग्रीमेंट होता है। ठीक है, तो अलग अलग स्टेजेस पे पेमेंट की जाती है, एंड दिस पेमेंट इज बेस्ड ऑन आर्किटेक्ट सर्टिफिकेट। आर्किटेक्ट बता देगा कि भाई कितना काम कंप्लीट हो गया है। ठीक है, वर्क कंप्लीटेड, वर्क नॉट कंप्लीटेड, इस तरीके से। तो जो काम कंप्लीट भी हो गया है उसको सर्टिफाई कराते हैं, वर्क सर्टिफाइड एंड वर्क अनसर्टिफाइड। तो सर्टिफाई कौन करता है, आर्किटेक्ट सर्टिफाई करता है। ओके, कि कितना काम कंप्लीट हो गया है। बाकी आपको पता है काफी सारी चीजें इनफॉर्मली चलती हैं इंडिया में, इतना फॉर्मलाइज नहीं है, मतलब एज कंपेयर टू अदर एडवांस नेशंस, वहां पे बहुत फॉर्मलाइज कॉन्ट्रैक्ट होता है, काफी मतलब बहुत साइंटिफिकली होता है, बट यहाँ पे भी आपको कम देखने में, इंडिया हमको इतना यू नो वेल स्ट्रक्चर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिलते हैं। कॉन्ट्रैक्ट बनते हैं ऑब्वियसली, एग्रीमेंट बनता है, बट दे आर नॉट सो वेल डिफाइंड, वेल स्ट्रक्चर्ड जनरली। पेनल्टीज मे बी इंकर्ड बाय द कॉन्ट्रैक्टर फॉर फेलिंग टू कंप्लीट द वर्क विद इन द एग्रीड पीरियड। देखो एक टाइम पीरियड डिफाइन होता है, तो अगर कॉन्ट्रैक्टर उस टाइम में कंप्लीट नहीं कर पाता तो ऑब्वियसली पेनल्टी लगती है। अब ये कितनी पेनल्टी लगेगी, क्या लगेगी, ये सब एग्रीमेंट में लिखा जाएगा, बिकॉज कोई स्टैंडर्ड नहीं है, दिस इज बिटवीन द टू पार्टीज, द कॉन्ट्रैक्टर एंड द कॉन्ट्रैक्टी। ऑल्दो इंडस्ट्री स्टैंडर्ड होता है ऑब्वियसली, तो आप इंडस्ट्री स्टैंडर्ड को फॉलो करते हो कि बाकी कॉन्ट्रैक्टर्स यू नो क्या मतलब क्या क्लॉज है, तो उस अकॉर्डिंग ही आप अपने एग्रीमेंट में क्लॉज रखते हो, तो वो सारी चीजें होती है। सो दीज आर सम ऑफ द बेसिक फीचर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग। इफ एनीबडी हैज एनी डाउट और क्वेरी अप टिल नाउ, यहां तक कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हो। ओके,
तो नेक्स्ट हमारा जो आता है वो है रिकॉर्डिंग ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट। भाई कॉन्ट्रैक्ट में क्या क्या खर्चे हो रहे हैं, किसी कॉन्ट्रैक्ट में मटेरियल है, लेबर है और अदर डायरेक्ट एक्सपेंस है, ओवरहेड्स आर देयर, प्लांट एंड मशीनरी पे जो डेप्रिसिएशन है दैट इज देयर, ओके, दीज आर सम ऑफ द कॉस्ट इन्वॉल्व इन अ कॉन्ट्रैक्ट। ओके, सो विल लुक एट ईच ऑफ द कॉम्पोनेंट वन बाय वन, स्टार्टिंग विद द मटेरियल कॉस्ट। ओके, हाँ देखो मेंटेनेंस का अगर आपको मिला है कि आपको मेंटेन करना है, ओके, अभी ये दिस इज लाइक अ सर्विस ऑल्सो, ठीक है, ये सर्विस कॉस्टिंग में भी आ सकता है, अभी सर्विस कॉस्टिंग भी हम देखेंगे। ओके, तो ऑल्दो मेंटेनेंस का भी कॉन्ट्रैक्ट होता है, ओके, दैट इज ऑल्सो अ कॉन्ट्रैक्ट, लेकिन सर्विस कॉस्टिंग में भी यू कैन यूज सर्विस कॉस्टिंग ऑल्सो देयर। ओके, तो उसको भी हम डिस्कस करेंगे जब सर्विस कॉस्टिंग पे आएंगे, जो मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। ओके, लाइक इफ यू आर गिविंग हाउसकीपिंग सर्विस और ऐसी कोई सर्विस दे रहे हो, ओके, योर कंपनी इज गिविंग दिस टाइप ऑफ सर्विसेज, सिक्योरिटी गार्ड सर्विसेज और हाउसकीपिंग सर्विसेज, तो वो सारी चीजें सर्विस कॉस्टिंग में भी उसको हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। राइट, तो मटेरियल कॉस्ट की अगर हम बात करते हैं, वी टॉक अबाउट मटेरियल कॉस्ट, तो ऑल मटेरियल सप्लाइड फ्रॉम द स्टोर। देखो अब मटेरियल जो चाहिए आपको एट द साइट ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट, जो आपको मटेरियल चाहिए या तो आपके पास ऑलरेडी आपके पास अपने स्टोर हाउस में है, अपने गोडाउन में रखा है, आपने स्टोर करके रखा है, तो अगर आपके पास है मटेरियल तो आप अपने स्टोर से इश्यू कर दोगे, अदरवाइज यू विल हैव टू परचेस डायरेक्टली फ्रॉम द सप्लायर, ठीक है, वट एवर मे बी द केस, लेकिन जो भी खर्चा होगा मटेरियल का इट विल बी डेबिटेड टू द कंसर्न्ड कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। मैंने बताया ना जो भी खर्चे हैं वो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में डेबिट होंगे, ठीक है, सिंपल। मटेरियल्स रिटर्न टू द स्टोर, अब देखो आपने स्टोर से मटेरियल मंगा लिया लेकिन एक्सेस में आ गया, एक्स्ट्रा आ गया, तो अब आप वापिस कर रहे हो, यू आर रिटर्निंग बैक द मटेरियल टू द स्टोर, सो व्हेनेवर द मटेरियल्स आर इशूड इन एक्सेस ऑफ रिक्वायरमेंट, उस केस में क्या होता है आप रिटर्न कर दोगे, तो रिटर्न करने के साथ साथ एक नोट भी इशू करोगे, मटेरियल रिटर्न नोट। तो बेसिकली क्या है, कॉन्ट्रैक्टर जो है उसने अपने स्टोर हाउस में से मटेरियल मंगाया, ज्यादा मंगा लिया, अब उसको वापस कर रहे हैं, तो उस केस में आप क्रेडिट करोगे कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट को। मतलब बहुत बेसिक चीज है, आई थिंक दिस इवन डज नॉट नीड एक्सप्लेनेशन फ्रॉम माई साइड। मटेरियल इशू कर रहे हो तो डेबिट कर दिया कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में, एक्सेस आ गया आपके कॉन्ट्रैक्ट में वो यूज नहीं हो रहा, इफ यू आर रिटर्निंग बैक तो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट विल बी क्रेडिटेड। ओके, एज सिंपल एज दैट। मटेरियल एट साइट, अब आपके एट द एंड ऑफ द ईयर 31 मार्च है अगर फॉर एग्जांपल आपका ईयर क्लोजिंग, तो 31 मार्च को कुछ मटेरियल अनयूज्ड पड़ा है आपकी साइट पे, उसका क्या ट्रीटमेंट होगा, बिकॉज यू आर मेंटेनिंग कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट और कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट जो है आपको 31 मार्च को क्लोज करना पड़ेगा। ओके, तो उसको कैसे शो करेंगे, एट द एंड ऑफ ईच अकाउंटिंग पीरियड value of materials lying unused at the site is credited to contract account, ठीक है, similar जैसे return किया था तो भी credit किया था, unused है तो भी credit कर रहे हो, तो ये credit क्यों कर रहे हैं, because इन दोनों ही cases में आपका खर्चा नहीं हुआ ना, जो material आपने consume करा वही तो आपका खर्चा है, okay, वही तो आपका expense है, जो use ही नहीं करा, जो वापिस कर दिया या फिर जो unused है, that is not a expense, that is not a cost, okay, so that is why we are crediting the contract account, ताकि जो material use नहीं किया उस value उससे हम अपनी cost को कम कर दें, because हमने debit side में पूरा का पूरा value डाल दिया था material का, जितना material मंगाया था उस पूरे amount से debit कर दिया था, लेकिन year end में आप वापिस credit करते हो जो unused पड़ा है, जो stock बच गया, एक तरीके से आप समझो closing stock है, ठीक है, जो साइट पे बच गया, ठीक है, एंड इज कैरिड फॉरवर्ड फॉर चार्जिंग अगेंस्ट, उसको कैरी फॉरवर्ड कर दोगे नेक्स्ट ईयर, ठीक है, सो दिस इज रिगार्डिंग मटेरियल, मटेरियल की कॉस्टिंग किस हिसाब से होगी ये हमने समझ लिया इन अ कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, दिस इज ओके अबाउट मटेरियल। अब नेक्स्ट देखते हैं, और ये कौन सा डायरेक्ट मटेरियल की बात कर रहे हैं, ठीक है, दिस इज डायरेक्ट मटेरियल, बिकॉज इनडायरेक्ट मटेरियल आपका ओवरहेड्स में आ जाएगा,
देन नेक्स्ट इज एम्प्लॉई लेबर कॉस्ट. अब लेबर कॉस्ट मटेरियल कॉस्ट देख लिया, अब लेबर कॉस्ट की बात करते हैं. तो एज आई टोल्ड यू ऑलमोस्ट ऑल ऑफ द लेबर कॉस्ट इज डायरेक्ट लेबर, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट, इनडायरेक्ट नहीं है, ऑलमोस्ट जीरो ही है इनडायरेक्ट. इनडायरेक्ट थोड़ा बहुत हो सकता है इन द सेंस कि अगर कोई स्पेशलिस्ट की सर्विस ले रहे हो, ठीक है, उस सेंस में अगर कुछ आप, ठीक है. तो वर्कर्स एम्प्लॉयड ऑन द साइट ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट इज कंसिडर्ड डायरेक्ट लेबर. जो भी वर्कर्स साइट पे काम कर रहे हैं वो सभी के सभी डायरेक्ट लेबर की कैटेगरी में आएंगे. उनको आप वेजेस देते हो, ऑब्वियसली दिहाड़ी मिलती है, डेली बेसिस पे पैसा दिया जाता है उनको. एंड वेजेस पेड टू देम इज डेबिटेड टू द कंसर्न्ड कॉन्ट्रैक्ट डायरेक्टली, डेबिट कर देंगे बिकॉज खर्चा है. वेजेस आर अपोर्शन्ड. अब देखो अगर ऐसा है कि फॉर एग्जाम्पल वर्कर है, अ वर्कर कॉल्ड, ओके, एक वर्कर है, ठीक है, कोई जैसे वर्कर एक्स, ही इज वर्किंग ऑन मल्टीपल प्रोजेक्ट्स, वो दो तीन साइड पे एक साथ काम कर रहा है, तो उस केस में फिर आप उसको जो वेजेस दे रहे हो, आप तो एक कॉम्पोजिट अमाउंट दे रहे हो, तो आपको उसको डिवाइड करना पड़ेगा बिटवीन द थ्री कॉन्ट्रैक्ट्स. अब वो जनरली किस बेसिस पे करोगे, टाइम के बेस पे, जितना टाइम वो जिस साइड पे दे रहा है उसके हिसाब से आप डिवाइड कर दोगे, जनरली ऐसा ही होगा, ठीक है. सो इट इज वेजेस आर डिवाइडेड, वेजेस आर अपोर्शनड ऑन सम सूटेबल बेसिस. अपोर्शन का मतलब ही है डिवाइड करना, ठीक है. देन डायरेक्ट एक्सपेंस, डायरेक्ट लेबर और डायरेक्ट मटेरियल के अलावा जो डायरेक्ट अदर खर्चे हैं दे विल ऑल्सो बी डायरेक्टली डेबिटेड टू कंसर्न कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है. आफ्टर दैट इनडायरेक्ट एक्सपेंसिस, ठीक है. अब इनडायरेक्ट एक्सपेंसिस में क्या आ जाएगा, जैसे मैंने बताया आपको एक्सपेंसिस ऑफ इंजीनियर, कोई इंजीनियर की सर्विस ले रहे हो, कोई सर्वेयर, कोई सुपरवाइजर, अगर इन सब की सर्विस ले रहे हो, जो आपका ऑफिस है, अब जो कॉर्पोरेट ऑफिस है या जो जिस ऑफिस में आप मीटिंग कर रहे हो क्लाइंट्स के साथ, उसके जो खर्चे हैं, ऑल दीज आर इनडायरेक्ट एक्सपेंस, ऑल दीज आर ओवरहेड्स, और उन सबको भी हमको डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा ओवर द सेवरल कॉन्ट्रैक्ट्स, बिकॉज एक कॉन्ट्रैक्टर जो है वो एक ही कॉन्ट्रैक्ट तो कर नहीं रहा, मतलब ही इज नॉट यू नो डूइंग वर्क ऑन वन कॉन्ट्रैक्ट ओनली, वो मल्टीपल कॉन्ट्रैक्ट्स पे एक साथ काम कर रहा होगा, तो उसको वो ओवरहेड्स के जो खर्चे हैं उनको डिवाइड करना पड़ेगा अमंग्स द डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स ऑन सम सूटेबल बेसिस, ओके. राइट, मूविंग ऑन. यस, तो आई थिंक यहां तक सब कुछ क्लियर होगा. कोई डाउट है यू मे आस्क, कोई चीज रिपीट करनी है, कुछ समझ में नहीं आया है, यू कैन टेल मी इन द चैट बॉक्स. So as I told you about plant and machinery, plant and equipment, जो आप यूज करते हो, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, अगर कोई हाउस बिल्ड हो रहा है, कोई इफ यू आर कंस्ट्रक्टिंग अ बिल्डिंग अ हाउस, ओके, तो उसमें सर्टेन मशीन्स लगती हैं वेन वी यू नो पुट द लैंटर. सिमिलरली अगर आप यू आर बिल्डिंग अ रोड, यू आर बिल्डिंग अ ब्रिज, तो वहां पर भी कुछ इक्विपमेंट्स यूज होंगे, कुछ मशीन्स यूज होंगी, ओके, तो उन पर डेप्रिसिएशन चार्ज करना है. नाउ देर आर टू मेथड्स ऑफ चार्जिंग डेप्रिसिएशन, मेथड वन एंड मेथड टू. क्या है दोनों मेथड्स एक बार देख लेते हैं. मेथड वन सेज कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट इज डेबिटेड विद द कॉस्ट ऑफ द प्लांट इंस्टॉल्ड. बेसिकली अगर आप कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बना रहे हो तो वो कह रहे हैं पहले तो आप पूरे के पूरे प्लांट की कॉस्ट जो है उससे डेबिट कर दो अपने कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट को. फॉर एग्जाम्पल दिस इज योर कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, दिस इज डेबिट साइड, दिस इज क्रेडिट साइड. अब ऐसा समझो कि जो कॉस्ट है, कॉस्ट ऑफ प्लांट, ऐसा मान लेते हैं कॉस्ट ऑफ प्लांट जो है वो है 10 लाख, 10 लाख का प्लांट है, 10 लाख, ठीक है. ये मेथड फर्स्ट आई एम एक्सप्लेनिंग मेथड वन, ओके. एट द एंड ऑफ द ईयर और व्हेन द प्लांट इज नो लॉन्गर रिक्वायर्ड, ठीक है, तो जब 31 मार्च आ गया आपको अपना कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बंद करना है, तो क्या कह रहे हैं, प्लांट इज रिवैल्यूड एंड कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट इज क्रेडिटेड. अब रिवैल्यू करोगे मतलब ऑब्वियसली डेप्रिसिएशन लगेगा, प्लांट पुराना होगा, उसकी वैल्यू जनरली गिरेगी ही गिरेगी, बढ़ेगी तो नहीं, जनरली ये होना चाहिए. फॉर एग्जाम्पल 9 लाख रुपए ही उसकी वैल्यू बच गई, दिस इज लेट अस से क्लोजिंग बैलेंस हो गया, क्लोजिंग वैल्यू हो गई, ओके, क्लोजिंग वैल्यू ऑफ योर प्लांट वो 9 लाख रुपए रही, तो आप देख सकते हो इनडायरेक्टली 1 लाख रुपए चार्ज कर दिया आपने. तो या तो आप यहाँ पे 10 लाख, यहाँ पे 9 लाख लिख लो, दिस इज मेथड वन. और मेथड टू क्या कह रहा है कि आप ऐसा मत करो, रादर मतलब बस प्रेजेंटेशन का फर्क है, दोनों का इफेक्ट सेम ही है. वो क्या कह रहे हैं, रादर देन
राइटिंग 10 लाख शेयर एंड 9 लाख शेयर, सिंपली 1 लाख का डेप्रिसिएशन चार्ज कर दो. ओके तो दोनों मेथड्स वैलिड है, नो प्रॉब्लम विद एनी ऑफ, दोनों मेथड्स ही वैलिड है. कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट इज डेबिटेड विद द अमाउंट ऑफ डेप्रिसिएशन. यस, दोज इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस फाइनली वुड बी डेबिटेड. बिल्कुल सही बताया कार्तिक, ऐसे ही होगा, जो भी इनडायरेक्ट एक्सपेंस होंगे वो डेबिट हो जाएंगे. तो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट जो बनता है, तो बेसिकली क्या होगा, अगर आप ये कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बना रहे हो तो उसमें आप क्या क्या डेबिट कर रहे हो, सारे एक्सपेंस डेबिट कर रहे हो, रॉ मटेरियल, डायरेक्ट लेबर, ओके, योर डायरेक्ट एक्सपेंस, ओवरहेड्स, डेप्रिसिएशन ऑन प्लांट एंड मशीनरी, सभी चीजों को आप डेबिट साइड में लिख दोगे. ठीक है, एवरीथिंग विल कम ऑन द डेबिट साइड. यस, इनडायरेक्ट मटेरियल, सुषमा इनडायरेक्ट मटेरियल जो है वो भी आपका ओवरहेड्स का ही पार्ट है. इनडायरेक्ट एक्सपेंस जो भी है सारे ओवरहेड्स ही हैं. इनडायरेक्ट एक्सपेंस बोलो या ओवरहेड्स बोलो, तो ओवरहेड्स का मतलब ये है इनडायरेक्ट खर्चे. ओवरहेड्स क्या है? इनडायरेक्ट एक्सपेंस. ठीक है, तो ओवरहेड्स में आपका प्रोडक्शन ओवरहेड्स भी होते हैं, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स, एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स, सभी कुछ आता है उसमें, पहले बता चुका हूं. सो इनडायरेक्ट मटेरियल भी क्या करना पड़ेगा आपको, डिवाइड करना पड़ेगा उसको कॉन्ट्रैक्ट्स में, कॉन्ट्रैक्ट वन, कॉन्ट्रैक्ट टू, कॉन्ट्रैक्ट थ्री, कॉन्ट्रैक्ट फोर. ठीक है, जिस भी बेसिस पे आप उसको डिवाइड करोगे, चारों में डिवाइड कर दोगे. फॉर एग्जाम्पल, वर्कर्स कुछ टूल्स यूज कर रहे हैं, तो टूल्स जितने टाइम कॉन्ट्रैक्ट वन में यूज हो रहा है, टू में यूज हो रहा है, उसके हिसाब से आप उसका खर्चा डिवाइड कर सकते हो. एंड इट विल कम ऑन द डेबिट साइड, इट विल कम ऑन द डेबिट साइड ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट. कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट के डेबिट साइड में आप लिख दोगे इनडायरेक्ट मटेरियल. या तो आप पूरा कंबाइन कर दो ओवरहेड्स को, सारे ओवरहेड्स को एक साथ लिख दो, या सेपरेटली लिख दो, दैट इज नॉट इंपॉर्टेंट, बिकॉज दिस इज फॉर इंटरनल यूज. कॉस्ट अकाउंटिंग क्या है, बताया था, इंटरनल यूज के लिए है. तो वे ऑफ प्रेजेंटेशन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पे हमारे लिए. ओके, दिस इज प्लांट डेप्रिसिएशन. इसके अलावा और भी कुछ खर्चे होते हैं, लाइक सब कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट. मैंने बताया था आपको किसी सब कॉन्ट्रैक्टर की सर्विस लेनी पड़ सकती है. ओके, मे बी अ प्लम्बर या फिर वुड वर्क जो कर रहा है, कारपेंटर, या जो भी आपको किसी स्पेशल कोई यू नो स्पेसिफिक सब कॉन्ट्रैक्टर की अगर सर्विस लेनी पड़ रही है, ओके, तो वो जो खर्चा होगा उसको भी डेबिट कर दोगे कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में, उसको भी कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट की डेबिट साइड में आप डाल दोगे. इट इज कॉल्ड सब कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट, इट इज कॉल्ड सब कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट. उसके अलावा एक चीज और है, एक्स्ट्रा वर्क. देखो, ऐसा हो सकता है कि कुछ एक्स्ट्रा वर्क आपने करा एज अ कॉन्ट्रैक्टर, आप कुछ एक्स्ट्रा वर्क कर रहे हो. कॉन्ट्रैक्टरी ने कुछ बोला आपको कि ये एक्स्ट्रा काम मुझे कराना है, तो वो ऑलरेडी, वो तो ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट नहीं था ना, तो ऑब्वियसली यू विल चार्ज मनी फॉर दैट, ऑब्वियसली. अब इसमें दो पॉसिबिलिटी बनती है, कि जो कस्टमर आपसे एक्स्ट्रा काम करने के लिए बोल रहा है, इफ इट इज सब्सटेंशियल, तो उसको आप एक सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट ट्रीट करोगे. अब सब्सटेंशियल की डेफिनेशन नहीं दी है, ओके, और ये इतना इंपॉर्टेंट है भी नहीं फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, तो एक बस बेसिक समझाने के लिए बता दिया. इफ एक्स्ट्रा वर्क इज नॉट सब्सटेंशियल, देन एक्सपेंसेस इनकर्ड शुड बी डेबिटेड टू द कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट एज कॉस्ट ऑफ एक्स्ट्रा वर्क. तो अगर जो एक्स्ट्रा काम आपको करने के लिए बोला है वो कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, छोटा मोटा काम है, तो उसको कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में डेबिट करोगे. डेबिट क्यों करोगे? ऑब्वियसली बिकॉज खर्चा है. आप एक्स्ट्रा काम करोगे तो आपका एक्सपेंस लगेगा, आपको एक्स्ट्रा पैसा मिलेगा, बट आपका एक्स्ट्रा खर्चा भी होगा, तो आप वहां पे लिखोगे कॉस्ट ऑफ एक्स्ट्रा वर्क. ठीक है, और अगर जो एक्स्ट्रा वर्क है वो बहुत बड़ा है, उसमें काफी कॉस्ट लगेगी, तो उसको आप एक सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट ट्रीट करोगे, उसके लिए सेपरेट अकाउंट बनाओगे. ठीक है, दिस इज वॉट दे आर सेइंग. सो दीज आर द डिफरेंट कॉस्ट इन अ कॉन्ट्रैक्ट, जिनको रिकॉर्ड करना होता है, विच आर बींग रिकॉर्डेड बाय अ कॉन्ट्रैक्टर. ठीक है, now we will discuss some important terms, okay, which are being used in contract costing. kuch important terms hum log discuss karenge, starting with work in progress. start karte hain work in progress se. ye work in progress kya hota hai, what is work in progress? वैसे तो general meaning kya hota hai ki koi, jaise agar hum apna you know, if we are making, agar for example hum cotton hamara raw material hai, उस कॉटन से हम फैब्रिक बना रहे हैं. ठीक है, तो पहले थ्रेड बनाते हैं, फिर जो भी प्रोसीजर होता है, और फिर फाइनली हम उससे मान लो कोई गारमेंट बना रहे हैं, जो भी बना रहे हैं, रॉ मटेरियल हमारा कॉटन है. तो वर्क इन प्रोग्रेस है जब तक हमारा वो फाइनल प्रोडक्ट नहीं बना.
अगर थ्रेड थ्रेड है, कॉटन से थ्रेड बना दिया तो थ्रेड हमारा वर्क इन प्रोग्रेस है, मतलब काम अभी कंप्लीट नहीं हुआ बेसिकली, दैट इज कॉल्ड वर्क इन प्रोग्रेस। तो कॉन्ट्रैक्ट के केस में वर्क इन प्रोग्रेस का मतलब क्या है कि जब तक आपका कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं होगा दैट विल बी कॉल्ड वर्क इन प्रोग्रेस। ओके, सो व्हेन द कॉन्ट्रैक्ट इज नॉट कंप्लीटेड टिल द एंड ऑफ द काउंटिंग ईयर, अब 31st मार्च को आप अपनी बुक्स क्लोज कर रहे हो, ठीक है, तो जब तक कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट नहीं होगा तो हर साल आप उसको वर्क इन प्रोग्रेस में ही तो शो करोगे द आर्किट। और इसमें क्या होता है, हर साल के एंड में मतलब 31st मार्च को आर्किटेक्ट क्या करेगा, उसको वैल्यू करेगा कि भाई आपने कितना काम कर दिया है, कितना काम अभी बचा है, he will check कितना काम कंप्लीट हो गया है, ओके, कितना काम बचा है। तो उसमें क्लासिफिकेशन होती है वर्क सर्टिफाइड एंड वर्क अनसर्टिफाइड, ठीक है, मतलब आपको एक आर्किटेक्ट से एक सर्टिफिकेट लेना होता है तो वो आर्किटेक्ट बताएगा कि भाई 50% काम हो गया है, 60% काम हो गया है, जितना भी, तो एक सर्टिफिकेट मिलता है और उसी के बेसिस पे फिर आपको पेमेंट भी मिलती है फ्रॉम योर कस्टमर, ठीक है, और उसी के बेसिस पे आप प्रॉफिट भी शो करोगे अपनी बुक्स में, बिकॉज प्रॉफिट आप देखो जब तक कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट नहीं हो रहा तो पूरा का पूरा प्रॉफिट बुक नहीं कर सकते, आप उतना ही प्रॉफिट लेके चलोगे ना। मैचिंग कॉन्सेप्ट क्या होता है, ऑल दो ये फाइनेंशियल अकाउंटिंग हम नहीं पढ़ रहे बट लेकिन मैचिंग कॉन्सेप्ट को देखोगे, जितना काम किया है उतना ही तो इनकम आप दिखाओगे, उतनी ही इनकम आपको दिखानी चाहिए, दैट इज वेरी वेरी लॉजिकल, ठीक है। तो यहाँ पे दो चीजें आती हैं, वर्क सर्टिफाइड एंड वर्क अनसर्टिफाइड। सर्टिफाइड मतलब दैट पार्ट ऑफ द वर्क इन प्रोग्रेस, दैट पार्ट ऑफ द वर्क इन प्रोग्रेस विच हैज बीन अप्रूव्ड बाय द आर्किटेक्ट। ओके, अब ये जो आर्किटेक्ट है ये कॉन्ट्रैक्टी का आर्किटेक्ट है, बिकॉज पेमेंट कॉन्ट्रैक्टी को करनी है तो वो अपना अपने आर्किटेक्ट से चेक कराएगा ना, ऑब्वियसली वो कॉन्ट्रैक्टर के आर्किटेक्ट को क्यों बिलीव करेगा। ओके, सो इट इज दैट पार्ट ऑफ द वर्क इन प्रोग्रेस विच हैज बीन अप्रूव्ड बाय द कॉन्ट्रैक्टीज आर्किटेक्ट फॉर पेमेंट। ओके, सो वर्क सर्टिफाइड जो होता है इट इज वैल्यूड एट कॉन्ट्रैक्ट प्राइस, ओके, एंड इंक्लूड्स एन एलिमेंट ऑफ कॉस्ट। देखो अब वर्क सर्टिफाइड जो हुआ है कि भाई आर्किटेक्ट ने बताया आपने 50% काम कर दिया, तो उसकी दो चीजें हैं, उसकी कॉस्ट क्या है और उसकी वैल्यू क्या है। वैल्यू में आपका प्रॉफिट एलिमेंट होता है ऑब्वियसली, भाई आपको अगर आर्किटेक्ट ने बोला आपने 50% काम कर दिया है, अकॉर्डिंग टू मी 50% काम हो गया है, तो 50% काम की कॉस्ट कितनी आई है और फिर वैल्यू मतलब मैं कितना प्राइस चार्ज करूंगा, और जो डिफरेंस होगा वो प्रॉफिट होगा, दोनों के बीच का जो डिफरेंस होगा वो क्या होगा, प्रॉफिट होगा। लेकिन उसको हम नॉर्मल प्रॉफिट वर्ड यूज नहीं करते, हम यूज करते हैं नोशनल प्रॉफिट। नोशनल प्रॉफिट की यूज कर रहे हैं बिकॉज एक्चुअल प्रॉफिट तो पूरा कॉन्ट्रैक्ट जब कंप्लीट हो जाएगा तभी पता चलेगा ना, अभी तो ये नोशनल प्रॉफिट है क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है ऑब्वियसली। तो अभी जो आप प्रॉफिट निकाल रहे हो वो तो आप एक एस्टिमेशन, सॉर्ट ऑफ एस्टिमेशन, मतलब कि जितना सर्टिफाइड हुआ हो गया है काम उसके अकॉर्डिंग निकाल रहे हो। ओके, अभी इसका मैं आपको फॉर्मूला बता दूंगा बट कॉन्सेप्ट समझना है यहां पे। वर्क सर्टिफाइड क्या है, दैट पार्ट ऑफ द वर्क इन प्रोग्रेस विच हैज बीन अप्रूव्ड बाय द आर्किटेक्ट फॉर पेमेंट, और अनसर्टिफाइड मतलब विच इज नॉट अप्रूव्ड, ठीक है, मतलब अब आपने काम कर दिया है लेकिन आर्किटेक्ट कहता है कि मैं बस 50%, मुझे लगता है कि मैं 50% काम से सेटिस्फाइड हूं, उतना ही मैं अप्रूव कर रहा हूं, बाकी काम मुझे लगता है अभी इसमें कुछ कमी है, यू हैव टू इम्प्रूव इट और वॉट एवर, तो वो जितना काम उसको लगता है सेटिस्फैक्टरीली हो गया है, क्वालिटी वाइज कोई दिक्कत नहीं है, तो वो उसको अप्रूव कर देता है, दैट इज वर्क सर्टिफाइड, और जो अप्रूव नहीं किया दैट इज अनसर्टिफाइड। और जब उसको सर्टिफाई नहीं किया है तो ऑब्वियसली उसकी पेमेंट भी नहीं मिलेगी आपको, और इट इज वैल्यूड एट कॉस्ट, उसमें प्रॉफिट नहीं है। सर्टिफाइड में देर इज एन एलिमेंट ऑफ प्रॉफिट, अनसर्टिफाइड में देर इज नो एलिमेंट ऑफ प्रॉफिट, ठीक है। सो ये जो वर्क सर्टिफाइड है या अनसर्टिफाइड है, बोथ ऑफ दीज आर द एसेट्स, बिकॉज आपने काम तो कर दिया, अब वो सर्टिफाई हुआ कि नहीं हुआ दैट इज डिफरेंट, लेकिन आपने अपनी तरफ से जितना काम किया है तो आप दोनों को ही शो करोगे एज अ कॉन्ट्रैक्टर, यू विल शो बोथ सेपरेटली, शो करोगे अमाउंट दोनों की, यू विल शो बोथ ऑन द एसेट साइड ऑफ योर बैलेंस शीट। ओके, लाइक कॉन्ट्रैक्ट एक्स वाई जेड वर्क सर्टिफाइड, कॉन्ट्रैक्ट एक्स वाई जेड वर्क अनसर्टिफाइड, दोनों को शो करोगे, ठीक है। एंड दे विल ऑल्सो कम ऑन द क्रेडिट साइड ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट।
तो अभी मैंने जो वर्ड यूज करा है वर्क सर्टिफाइड और वर्क अनसर्टिफाइड, इसकी क्लैरिटी हमको आएगी फ्रॉम द नेक्स्ट स्लाइड। यहाँ पे तीन चीजें हैं, वैल्यू ऑफ वर्क सर्टिफाइड, कॉस्ट ऑफ वर्क सर्टिफाइड एंड कॉस्ट ऑफ वर्क अनसर्टिफाइड। तो अनसर्टिफाइड वर्क में वैल्यू और कॉस्ट सेम है, अनसर्टिफाइड जो वर्क है जिसको अप्रूव नहीं किया गया है बाय द आर्किटेक्ट, उसकी वैल्यू और कॉस्ट सेम रहती है बिकॉज वहां पे कोई प्रॉफिट एलिमेंट नहीं है। ओके तो एक बार ये फॉर्मूला देखो, देन वी विल प्रोसीड। जस्ट लुक एट दिस फॉर्मूला। तो वैल्यू ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का मतलब हो गया कॉन्ट्रैक्ट प्राइस, जो ओवरऑल कॉन्ट्रैक्ट का प्राइस है जो आपने इनिशियली एग्रीमेंट बनाया था विद द कस्टमर। जस्ट गो थ्रू इट वंस एंड लेट मी नो कोई डाउट है तो इसमें, इसको मैं एक्सप्लेन करता हूं अभी। Yes guys, चलिए आगे बढ़े। ओके लेट अस प्रोसीड। तो क्या है फॉर्मूला एक बार देख लेते हैं, वैल्यू ऑफ वर्क सर्टिफाइड एंड कॉस्ट ऑफ वर्क सर्टिफाइड, दिस टू आर डिफरेंट। इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है, इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है उसको हम बोलते हैं नोशनल प्रॉफिट। क्या बोलते हैं? नोशनल प्रॉफिट। ठीक है, इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है इसको हम बोलते हैं नोशनल। नोशनल क्यों बोलते हैं? बिकॉज हमारा कॉन्ट्रैक्ट अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, इट इज इनकम्प्लीट कॉन्ट्रैक्ट, वर्क इन प्रोग्रेस है ना ये, तो इनकम्प्लीट है, इसलिए नोशनल प्रॉफिट वर्ड हम यूज करते हैं इन दोनों के बीच के डिफरेंस को। तो वैल्यू ऑफ वर्क सर्टिफाइड क्या है? वैल्यू ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, जो आपका कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है, तो जो आपका कॉन्ट्रैक्ट प्राइस होता है उसमें एलिमेंट ऑफ प्रॉफिट होता है, इसलिए मैं बोल रहा हूं वैल्यू ऑफ वर्क सर्टिफाइड में देर इज एलिमेंट ऑफ प्रॉफिट, क्योंकि आप यहां पर वैल्यू ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ले रहे हो जिसमें प्रॉफिट इंक्लूड है, मल्टीप्लाइड बाय वर्क सर्टिफाइड। मतलब अब आपके वो जो आर्किटेक्ट है उसने बोला 50% अप्रूव कर दिया काम, तो 50% वैल्यू आपका हो जाएगा वैल्यू ऑफ वर्क सर्टिफाइड। ठीक है, एंड व्हाट इज कॉस्ट ऑफ वर्क सर्टिफाइड? इट इज कॉस्ट ऑफ वर्क टू डेट, अभी तक जो आपने काम किया है एज अ कॉन्ट्रैक्टर, जो भी आपने काम किया, जो आपका टोटल खर्चा आज की डेट तक हो चुका है ऑन दैट पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट, माइनस कॉस्ट ऑफ वर्क अनसर्टिफाइड। अब कॉस्ट ऑफ वर्क अनसर्टिफाइड कैसे निकालेंगे, उसके लिए फॉर्मूला दे रखा है नीचे, प्लस मटेरियल इन हैंड, जो मटेरियल ओके आपका अभी बच गया, अनयूज्ड पड़ा है, यूज नहीं करा, ओके, प्लस प्लांट एट साइट, प्लस प्लांट एट साइट। ठीक है, जो आपका प्लांट एंड मशीनरी है उसकी जो वैल्यू, बिकॉज ये भी खर्चे हुए हैं, ये भी खर्चे हुए हैं आपके, बट इनको माइनस क्यों कर रहे हैं हम? बिकॉज आपने इसको यूज नहीं करा, ये तो अनयूज पड़ा है, मटेरियल इन हैंड कंज्यूम नहीं हुआ है, और प्लांट की जो वैल्यू बच गई है उसको भी माइनस करेंगे। ठीक है, तो यह कॉस्ट ऑफ वर्क टू डेट माइनस कॉस्ट ऑफ वर्क अनसर्टिफाइड प्लस मटेरियल इन हैंड प्लस प्लांट एट साइड। देखो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं लगता, ये काफी डीप हो जा रहा है, बट एक जनरल अंडरस्टैंडिंग के लिए आपको बता रहा हूं, इसको समझने के हिसाब से समझा रहा हूं। इट इज नॉट वेरी यू नो इंपॉर्टेंट टू मेमोराइज दिस फॉर्मूलाज, जो इंपॉर्टेंट हो गया मैं बता दूंगा। ठीक है, तो कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए कि वर्क सर्टिफाइड और वर्क अनसर्टिफाइड का डिफरेंस, वर्क सर्टिफाइड विच हैज बीन अप्रूव्ड बाय द आर्किटेक्ट, और वर्क सर्टिफाइड में एलिमेंट ऑफ प्रॉफिट होता है
बट वर्क अनसर्टिफाइड जो है इट इज एट कॉस्ट, ये कॉस्ट पर है, इसमें प्रॉफिट एलिमेंट नहीं है, ठीक है। तो व्हाट इज कॉस्ट ऑफ वर्क अनसर्टिफाइड, टोटल कॉस्ट टू डेट, अभी तक जो खर्चा हुआ है, ठीक है। तो ये दोनों फॉर्मूले देखोगे ऑलमोस्ट सिमिलर है, एक डिफरेंस है, यहां पे कॉस्ट ऑफ वर्क अनसर्टिफाइड आ रहा है ब्रैकेट में, और यहां पे कॉस्ट ऑफ वर्क सर्टिफाइड आ रहा है, बस इतना ही डिफरेंस है, अदरवाइज द फॉर्मूलाज आर ऑलमोस्ट सेम, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट यहां पे आता है आपका प्रोग्रेस पेमेंट। जैसे मैंने आपको बताया कॉन्ट्रैक्टी जो होता है वो पार्ट पेमेंट करता है कि भाई 20% काम हो जाएगा, सो आई विल पे यू 2 लाख, सपोज 10 लाख का कॉन्ट्रैक्ट है तो कहते हैं मैं 5 इंस्टॉलमेंट में दूंगा, 20% काम हो गया आई विल पे यू 2 लाख, 40% हो गया तो अगेन 2 लाख, तो ऐसे 2-2 लाख करके मैं आपके 10 लाख रुपए दूंगा। तो वो जो भी एग्रीमेंट होता है उसके अकॉर्डिंग डिसाइड होता है, प्रोग्रेस पेमेंट बोलते हैं इसको हम, ठीक है। देन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट अंडर कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग इज रिटेंशन मनी एंड कैश रेशियो। इट इज रिटेंशन मनी एंड कैश रेशियो, इसका क्या मतलब है? अब देखो आर्किटेक्ट ने तो बोल दिया कि 50% काम उसने अप्रूव कर दिया, मान लो 10 लाख का कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है, कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू है टोटल, और आर्किटेक्ट ने बोला 50% काम मैं अप्रूव करता हूं, तो आइडियली 5 लाख रुपए मिल जाने चाहिए कॉन्ट्रैक्टर को फ्रॉम द कॉन्ट्रैक्टी, लेकिन लेकिन कॉन्ट्रैक्टी पूरे 5 लाख रुपए नहीं देगा, वो या तो 4.5 लाख रुपए देगा, 4 लाख रुपए दे देगा, 4,60,000 रुपए देगा, कुछ पैसे अपने पास रिटेन करेगा। रिटेन क्यों करेगा कि देखो अब जैसे घर का एग्जांपल ले लो, आप घर बनवा रहे हो, ठीक है, तो आप 50% अगर काम अप्रूव हो गया तो आप 50% पेमेंट नहीं करोगे, आप थोड़ी कम करोगे। व्हाई? बिकॉज आप पहले देखोगे कि क्या जो उसने काम किया है सही किया है कि नहीं किया है, आप क्वालिटी को पहले जज करोगे, क्योंकि हो सकता है आप पूरी 50% पेमेंट कर दो फिर आपको पता चले कि नहीं इसमें कुछ डिफेक्ट है, कुछ डिफेक्टिव है, तो आप एज अ सेफगार्ड, एज अ सिक्योरिटी आप कुछ पेमेंट कम करते हो, पहले आप कुछ आप देखना चाहोगे कि कुछ डिफेक्टिव तो नहीं है, कुछ खराबी तो नहीं है। जैसे क्या होता है कई बार, जैसे बारिश के टाइम पे ये ऐसे स्पेशली होता है कि आप फॉर एग्जांपल बारिश का टाइम है, आपने कोई काम करवाया अपने घर पे, तो आप चेक करते हो कि बारिश होने से क्या कुछ कुछ इफेक्ट तो नहीं आ रहा है, ओके सीलन तो नहीं आ रही है घर में, तो इस तरीके से काफी पेमेंट, थोड़ी सी पेमेंट आप अपने पास रिटेन कर लेते हो। एज अ कस्टमर यू विल नॉट मेक द एंटायर 5 लाख पेमेंट, यू विल रिटेन सम मनी विद यू, उसको बोलते हैं रिटेंशन मनी। तो व्हाट इज रिटेंशन मनी? वैल्यू ऑफ वर्क सर्टिफाइड। तो 5 लाख रुपए का काम आर्किटेक्ट ने सर्टिफाई कर दिया, लेकिन आपने 4,50,000 की ही पेमेंट करी फॉर एग्जाम्पल, तो 50,000 हेयर बिकम्स योर रिटेंशन मनी। आई होप दिस इज वेरी वेरी क्लियर। सो रिटेंशन मनी क्या है? इट इज अ टाइप ऑफ सिक्योरिटी फॉर एनी डिफेक्टिव वर्क विच मे बी फाउंड इन द कॉन्ट्रैक्ट लेटर, ओके। बिकॉज जब काम कॉन्ट्रैक्टर ने करके दिया तब तो आपको पता नहीं चलेगा कि काम, तब तो अच्छा अच्छा लगेगा सब, लेकिन थोड़े टाइम बाद पता चलता है कि इसमें कुछ फ्लॉ है, कुछ डिफेक्ट है, ओके। देन दिस इज कॉल्ड रिटेंशन मनी। एंड देयर इज वन मोर कॉन्सेप्ट कॉल्ड कैश रेशियो। मतलब अब कैश रिसीव्ड, दीज आर ऑपोजिट ऑफ ईच अदर, ठीक है। मतलब वर्क सर्टिफाइड में से रिटेंशन माइनस कर दो तो कैश, मतलब 5 लाख का काम सर्टिफाई हुआ था, आपने 50,000 रिटेन करे हैं, तो पेमेंट कितनी करी है कॉन्ट्रैक्टर को? कॉन्ट्रैक्टर को कितना पैसा मिला? 4,50,000। तो दोनों एक ही चीज है, इक्वेशन को इंटरचेंज कर दिया, मतलब प्लेस को हमने चेंज कर दिया। सो पेमेंट एक्चुअली मेड मीन्स कैश रिसीव्ड, इट मीन्स कैश रिसीव्ड बाय द कॉन्ट्रैक्टर। तो दीज आर इनवर्स ऑफ ईच अदर, दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं, ऑपोजिट है, रिटेंशन मनी एंड कैश रेशियो। रिटेंशन मनी जितना पैसा रिटेन कर रहा है, रिटेंशन मनी इज फ्रॉम द परस्पेक्टिव ऑफ कॉन्ट्रैक्टी, कॉन्ट्रैक्टी कितना पैसा रिटेन कर रहा है। कैश रिसीव्ड और कैश रेशियो इज फ्रॉम द परस्पेक्टिव ऑफ कॉन्ट्रैक्टर, कॉन्ट्रैक्टर को कितना पैसा मिला। ओके, आई होप दिस इज वेरी वेरी क्लियर। यस, तो यहां तक कोई भी डाउट है यू कैन आस्क मी। ओके, इफ एनीबडी हैज एनी सॉर्ट ऑफ डाउट अप टिल हियर प्लीज फील फ्री टू आस्क।
यस यू आर आस्किंग इज देयर अ स्पेसिफाइड टाइम। हाँ देखो वो हो सकता है कि देखो दिस इज मतलब ये जो एग्रीमेंट है कॉन्ट्रैक्टर और कॉन्ट्रैक्ट के बीच में उस पर डिपेंड करेगा, बिकॉज ऐसा कोई लॉ एज सच नहीं है, ओके, या फिर ऐसा कोई स्टैंडर्ड नहीं है हमारे पास जिसमें बताया हो कि डेज कितने कितने डेज में पे करना है। इट इज यू नो एज पर द इंडस्ट्री प्रैक्टिस जो चलता है मार्केट में, ओके, उसके हिसाब से ही वो चीज रहेगी। ओके यस गजानन, कैश रेशियो आपको फिर से समझना है। तो कैश रेशियो क्या है? कैश रेशियो मतलब कि कितनी पेमेंट कर रहे हो। तो 5 लाख में से 5 लाख वॉज द वर्क सर्टिफाइड, आपने पेमेंट करी 4,50,000 की आउट ऑफ 5 लाख, मतलब 90% कैश रेशियो हो गया। आपने 90% पेमेंट कर दी, आपने कितनी कर दी? 90% कर दी। तो ये एग्रीमेंट में डिफाइन हो सकता है कि उस एग्रीमेंट में ऐसा लिखा हो सकता है, देखो एग्रीमेंट है दोनों के बीच में बन रहा है कि भाई आई विल पे 90%, मतलब कैश रेशियो 90% रहेगी। इसका मतलब क्या होता है कि 5 लाख का काम अप्रूव हो गया तो मैं 4.5 लाख की पेमेंट करूंगा। तो जो बाकी पैसा होता है उसकी भी कोई डेट होती है कि जो पैसा रिटेन कर रहे हो सकता है जब पूरा कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हो जाए अब तब करो या 1 महीने बाद करो, तो वो जो भी एग्रीमेंट होगा उसके अकॉर्डिंग होता है। ओके यस शशांक बिल्कुल, रिटेंशन रेशियो इज 10% एंड कैश रेशियो इज 90%, बिल्कुल सही बताया आपने। ठीक है नाउ कुछ और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं जैसे कि नोशनल प्रॉफिट। नोशनल प्रॉफिट मैंने आपको बता दिया अभी, पहले भी बता दिया कि वैल्यू ऑफ वर्क इन प्रोग्रेस सर्टिफाइड, वर्क सर्टिफाइड बोल लो या वर्क इन प्रोग्रेस सर्टिफाइड बोल लो। तो मैं जो वर्क सर्टिफाइड बोल रहा हूं, द वर्ड आई एम यूजिंग इज वर्क सर्टिफाइड, इट एक्चुअली मीन्स वर्क इन प्रोग्रेस सर्टिफाइड, इट एक्चुअली मीन्स वर्क इन प्रोग्रेस। वर्क इन प्रोग्रेस क्यों? क्योंकि बताया कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट नहीं हुआ है इसलिए वर्क इन प्रोग्रेस। ठीक है, तो इट इज वैल्यू ऑफ वर्क इन प्रोग्रेस सर्टिफाइड माइनस कॉस्ट ऑफ वर्क इन प्रोग्रेस सर्टिफाइड, इसको बोलते हैं नोशनल प्रॉफिट। दिस इज कॉल्ड नोशनल प्रॉफिट। और अभी हम देखेंगे नेक्स्ट स्लाइड में कि ये जो नोशनल प्रॉफिट हो रहा है कॉन्ट्रैक्टर को, ये जो नोशनल प्रॉफिट हो रहा है ईयर एंड में वो देखेगा ना, 31 मार्च को देखेगा कितना नोशनल प्रॉफिट हो रहा है। तो क्या सारा का सारा प्रॉफिट, ये जो उसको प्रॉफिट हो रहा है नोशनल प्रॉफिट जो उसको हो रहा है, ओके, जो उसको कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में शो होगा, कहां शो होगा? कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में, द डिफरेंस बिटवीन द क्रेडिट साइड एंड द डेबिट साइड, क्या सारा का सारा प्रॉफिट वो प्रॉफिट एंड लॉस में डालेगा? देखो जो कॉन्ट्रैक्टर है वो बैलेंस शीट भी बनाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी बनाएगा, ठीक है ऑब्वियसली। तो क्या सारा का सारा नोशनल प्रॉफिट ट्रांसफर करेगा? नहीं, सारा नहीं करते। उसके बारे में अभी हम डिस्कस करेंगे कि नोशनल प्रॉफिट में से भी कितना प्रॉफिट आप अपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डालोगे। सारा नहीं डालोगे, कुछ को रिजर्व में डालोगे, कुछ को प्रॉफिट एंड लॉस में डालोगे। उसका रीजन ये है कि अगर आप सारा का सारा प्रॉफिट अपने प्रॉफिट एंड लॉस में डाल दोगे, अब सारा आपने प्रॉफिट एंड लॉस में डाल दिया, उसको फिर कहीं यूज कर लिया, कुछ पैसा रिजर्व में रखना जरूरी है। ऐसा इसीलिए है क्योंकि हो सकता है फ्यूचर में आपको कुछ खर्चा करना पड़े। अब आपका वर्क सर्टिफाइड हो गया था, ठीक है, पर हो सकता है उसमें कुछ डिफेक्ट आ गया, कुछ प्रॉब्लम आ गई, आपको कुछ मनी, तो कुछ मनी आपके पास इन हैंड होनी चाहिए, तो उसको हम मतलब कुछ फंड्स होने चाहिए इसलिए रिजर्व में रखते हैं। ठीक है, अभी हम देखते हैं उस चीज को। पहले नोशनल प्रॉफिट आपको क्लियर हो गया, इट इज द डिफरेंस बिटवीन वैल्यू ऑफ वर्क इन प्रोग्रेस सर्टिफाइड एंड कॉस्ट ऑफ वर्क इन प्रोग्रेस सर्टिफाइड। वन मोर कॉन्सेप्ट इज एस्टिमेटेड प्रॉफिट। देखो नोशनल प्रॉफिट तो आप हर साल के लिए निकाल रहे हो एट द एंड ऑफ एवरी ईयर, लेकिन एस्टिमेटेड प्रॉफिट क्या है? इट इज द एक्सेस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट प्राइस ओवर द एस्टिमेटेड टोटल कॉस्ट ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट। एस्टिमेटेड प्रॉफिट क्या है? कॉन्ट्रैक्ट प्राइस जो जनरली आप पहले ही डिसाइड कर लेते हो, जनरली कॉन्ट्रैक्ट प्राइस पहले ही डिसाइड हो जाता है जो भी कोई कॉन्ट्रैक्ट बनता है कि भाई 10 लाख रुपए इज द 10 लाख इज द कॉन्ट्रैक्ट प्राइस। ठीक है, उसमें से माइनस करते हैं एस्टिमेटेड टोटल कॉस्ट। एस्टिमेटेड क्यों? बिकॉज देखो आप एक एस्टिमेट लगा के चलोगे ना एज अ कॉन्ट्रैक्टर, आपको तो पता नहीं कि एग्जैक्ट, तो आप बोल नहीं सकते ना कि इतनी ही कॉस्ट आएगी, बिकॉज कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है, अब उसमें आपकी लेबर एक्सपेंस,
अब देखो कॉन्ट्रैक्ट आपने सोचा था एक साल में कंप्लीट करेंगे, लेकिन एग्जैक्टली एक साल में तो नहीं होगा, एक साल एक महीना भी हो सकता है या 11 महीने में भी कंप्लीट हो सकता है, तो कॉस्ट थोड़ी बहुत तो वेरी करेगी ही करेगी, इसीलिए एस्टिमेटेड टोटल कॉस्ट। तो कॉन्ट्रैक्ट प्राइस में से अगर एस्टिमेटेड टोटल कॉस्ट माइनस कर देते हैं तो आपके पास आता है एस्टिमेटेड प्रॉफिट। क्या आता है? एस्टिमेटेड प्रॉफिट। तो डिफरेंस बिटवीन नोशनल प्रॉफिट एंड एस्टिमेटेड प्रॉफिट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये काफी इंपॉर्टेंट है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस आपको क्लियर होना चाहिए। बाकी हम नेक्स्ट क्लास में अब देखेंगे, आई थिंक हमको थोड़ा अभी जो डिस्कस करना है थोड़ी बहुत चीजें, इट इज नॉट येट कंप्लीट, तो वी विल कंटिन्यू फ्रॉम हेयर इन द नेक्स्ट क्लास, फ्राइडे क्लास में यहीं से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पे क्लोज कर देते हैं नोशनल प्रॉफिट और एस्टिमेटेड प्रॉफिट, ये दोनों का कॉन्सेप्ट आई थिंक क्लियर है। इसमें अब जो जो स्पेशल केस बनेंगे जो मैं आपको बता रहा हूं कि कितना प्रॉफिट, जो नोशनल प्रॉफिट आपको हो रहा है इसमें से कितना प्रॉफिट एक्चुअली आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डालोगे और कितना आप रिजर्व में डाल दोगे, ओके, उसके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। देर आर सर्टेन केसेस, तीन चार केस बनेंगे कि आपका इफ 25% काम हुआ है, 50% काम हुआ है, उसके अकॉर्डिंग हम जो भी कंडीशंस हैं, जो भी केसेस हैं, ओके, जो भी सिनेरियोज हैं, उनको नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे। देखो यहां पे यही लिखा है, प्रूडेंस रिक्वायर्स, ओके, प्रूडेंस रिक्वायर्स मतलब समझदारी है कि आप पूरा का पूरा नोशनल प्रॉफिट प्रॉफिट एंड लॉस में ना डालो, ओके, अ पोर्शन ऑफ इट शुड बी रिटेन्ड विद यू एज अ रिजर्व। क्यों रखना है रिजर्व? टू मीट एनी अनफोर्सिन फ्यूचर एक्सपेंस और कंटिन्यू, फ्यूचर में होने वाला कोई, फ्यूचर में देखो पता नहीं होता कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है, कोई भी एक्स्ट्रा खर्चा हो गया, ओके, बहुत सारी चीजें होती हैं, अनसर्टेनिटीज काफी होती हैं, रॉ मटेरियल का प्राइस बढ़ गया, लेबर स्ट्राइक पर चली गई, तो बहुत सारी कंटिजेंसी रहती है किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में, ठीक है, रिस्क काफी रहते हैं, तो इसीलिए कुछ पैसा आप रिजर्व में रखते हो, दिस इज प्रूडेंस कॉन्सेप्ट, ओके। यस प्रवीणा, नाउ द फ्लोर इज ओपन फॉर योर डाउट्स, अब आप अपने डाउट्स पूछ लो। यस, जॉब कॉस्टिंग का डाउट है, प्लीज फील फ्री टू आस्क योर डाउट। Yes, quickly, Praveena, you may ask your doubt. Yes, I have provided PDFs. देखो PPTs नहीं देते हैं, PDF document देते हैं. So I have uploaded the documents. और questions भी मैं जल्दी upload कर दूंगा, practice questions also. Yes, तो प्रवीणा जो कोई जॉब होती है, देखो जॉब कंप्लीट होने के बाद ही जो आपकी जॉब कॉस्ट शीट बनती है, जो जॉब कॉस्ट शीट बनती है, जो आप अपने कस्टमर से चार्ज करोगे, ठीक है, उसमें क्या होगा, डायरेक्ट मटेरियल, डायरेक्ट लेबर, डायरेक्ट एक्सपेंस, और जो ओवरहेड्स होंगे, तो फॉर एग्जाम्पल एग्जाम्पल लेके चलो, एक रिपेयर शॉप है, ठीक है, अब आपके पास कोई कस्टमर आया अपना स्कूटर रिपेयर कराने के लिए, तो उसमें जो भी ऑयल लग गया, लुब्रिकेंट्स लग गए, ठीक है, जो वर्कर उस पर काम कर रहा था उसकी जो वेजेस हो गई, ठीक है, और कोई डायरेक्ट एक्सपेंस लग गया वो आपने उसमें ऐड कर दिया, और ओवरहेड्स मतलब अब आपकी जो रिपेयर शॉप है उसमें जो इलेक्ट्रिसिटी का एक्सपेंस हुआ, ठीक है, तो उसको आप देखोगे कैसे डिवाइड करोगे, आप देखोगे एक दिन में फॉर एग्जाम्पल 1000 रुपए की इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होती है, ठीक है, और आपने देखा उस पर्टिकुलर डे पे 10 व्हीकल्स सही होने आए थे, ठीक है, तो यू विल डिवाइड बाय 10, मतलब 100 रुपए, ऐसा मान लो 1000 रुपए के ओवरहेड्स थे और 10 स्कूटी रिपेयर होने के लिए आई थी, तो एक स्कूटी पे आप 100 रुपए एलोकेट कर दोगे, अपोर्शन कर दोगे, ठीक है, तो मटेरियल मान लो 1000, उस पे 100 रुपए का मटेरियल लगा, 200 रुपए की लेबर लग गई, 100 रुपए के अदर एक्सपेंस लग गए, और 100 रुपए के आपने ओवरहेड्स उस पे चार्ज कर लिए, 200, 300, 400, 500, तो 500 रुपए
आप उस कस्टमर से चार्ज करोगे। ठीक है, आई होप दिस आंसर्स योर क्वेश्चन। आई होप दिस दिस फ्रॉम दिस एग्जाम्पल इट वुड बी क्लियर टू यू। ठीक है, तो ओवरहेड्स को डिवाइड करते हैं। अब वो डिपेंड करता है नंबर ऑफ यूनिट्स कि आपने एक दिन में कितनी जॉब्स कंप्लीट करी हैं, उससे डिवाइड कर सकते हो पूरे के पूरे ओवरहेड्स को, या नंबर ऑफ आवर्स के बेसिस पे कर सकते हो, अलग अलग तरीके होते हैं। ठीक है, नंबर ऑफ यूनिट्स बहुत सिंपल है, सिंपली डिवाइड बाय द नंबर ऑफ जॉब्स कंप्लीटेड ऑन अ पर्टिकुलर डे। ठीक है, तो अलग अलग तरीके होते हैं डिवाइड करने के लिए। तो हर एक ओवरहेड के लिए अलग तरीका हो सकता है। ओवरहेड्स में आपका रेंट भी आ जाएगा, ओवरहेड्स में आपका इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस आ जाएगा, तो सबको डिवाइड करने के अलग तरीके होते हैं। या तो मैंने आपको सिंपली समझा दिया, लेकिन ओवरहेड्स में जितने भी आइटम्स हैं सभी को आप डिवाइड करोगे प्लस बिटवीन ऑल द व्हीकल्स, लेकिन तरीका अलग होगा। किसी में आप एरिया के बेसिस पे डिवाइड कर रहे हो, कहीं पे आप कितने कितने लेबर आवर्स उस पर्टिकुलर स्कूटी पे लगे हैं उसके बेसिस पे डिवाइड करोगे। ठीक है, हाँ, तो प्रवीणा उसमें आप क्या करोगे, आप एस्टिमेट लेके चलोगे बेस्ड ऑन योर पास्ट एक्सपीरियंस। आप एस्टिमेट लगा लोगे कि एक दिन में ऑन एन एवरेज इतना खर्चा आता है। ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आप चार्ज कर दोगे। ओके, ओवरहेड्स में अब एक्चुअली नहीं है, तो उसमें आप ऑन द बेसिस ऑफ स्टैंडर्ड जो एस्टिमेट होता है, जो स्टैंडर्ड बनाते हैं, तो ये स्टैंडर्ड कॉस्टिंग जब हम पढ़ेंगे, व्हेन वी विल स्टडी स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, तो वहां पे ये चीजें आप, ये जो डाउट्स हैं आपके, ये और क्लियर हो जाएंगे। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में हम लोग देखेंगे कि कैसे हम स्टैंडर्ड बनाते हैं, फिर एक्चुअल को देखते हैं, फिर उससे कंपेयर करते हैं। ओके, यही सारी चीजें स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में पढ़ाई जाएंगी, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग एंड वेरियंस एनालिसिस। चलिए, ऑन दैट नोट आई विल क्लोज द सेशन हियर। वी विल मीट अगेन ऑन फ्राइडे गाइस, टिल देन गुड बाय, टेक केयर एंड हैव अ नाइस डे।